आपको आज ईंट लगाने का दुरुस्त तरीका या चुनाई करने का दुरुस्त तरीका बता रहे हैं। ये आपके सामने है। सबसे पहले आपने बेहतरीन तरीके से मसाला लगाना है और धागे के साथ आपने ईंट को लगाना है। एक बात याद रखें कि धागे के बगैर आपने बिल्कुल भी ईंट नहीं लगाई, वरना आपकी चुनाई अच्छी नहीं होगी। कि इस जो आप कीड़े लगाएं उसके दरमियान आपने वक्फा नहीं रखना और मुनासिब तरीके से चुनाई करते जाना, क्योंकि अगर आपने वक्फा ज़्यादा रखा तो इससे नुकसान होने का आपका खतरा है। देख रहे हैं इस तरीके से बिल्कुल ये तरीका ये जो आपके सामने नज़र आ रहा है ये ज़बरदस्त और बेहतरीन है। इससे आपकी इमारत भी मजबूत रहेगी और मुनासिब पायदारी भी कायम रहेगी।